आज हवाओं में कुछ अलग सी बात नजर आती है मैं जब चांद को देखता हूँ मुझे वो रात नजर आती है खेर पाना चाहता हूँ तुम्हें जिंदगी भर के लिए पर क्या करूं तुम्हारे बाप को मेरी जात नजर आती है यह तुम्हारी जुल्फें आखों पर आती हुई अच्छी नहीं लगती इने हाथों से हटा दूं क्या एक बात खाबों में बोला करता था अजै इसासत तो तो बता दूं क्या और आस्मान में क्या देखते हो चांद को जा कर तूम तुम कहो तो तुम्हें आईने में दिखा दूँ क्या दूँ मेरी किस्मत में तेरा प्यार ना सही मैं तेरे दिये हुए दर्द के साथ भी अपनी जिंदगी गुजार सकता ये परवत, ये वादिया, ये आस्मान सभी सुन लेंगे तेरे नाम को मैं इतनी जोर से तुझे पुखार सकता और दीरे दीरे खत्म कर दूँगा हसना बोलना और खुद को भी मार जिस तरह तु सोच भी नहीं सकती मैं उस तरह भी खुद को मार सकती मेरी जूटी कसमे खाकर मेरे हक में दूआ न कर दर दे दिलबस पूछ ले मेरा, बेशक मुझको चूआ न कर तुम्हारे शहर में जिस दिन बरसात आती होगी मैं जानना चाहता ऑं क्या मेरी याद आती होगी तुम्हारे शहर में जिस दिन बरसाथ आती होगी मैं जानना चाहता हूँ किया मेरी याद आती होगी अब जब किसी से मिलने जाती होगी तुम कि आज भी वो सहेली तुम्हारे साथ आती होगी तुमसे नाराज हुआ कैसे जाए बिन पूछे तुम्हें छुआ कैसे जाए तुमसे नाराज हुआ कैसे जाए बिन पूछे तुम्हें छुआ कैसे जाए अब प्यासे को ही आना पड़ेगा कुए पर चलकर भला प्यासे के पास तुआ कैसे जाए एक चहरे के आगे कोई चहरा दिखाई नहीं देता, तेरे नाम के सिवा कुछ और सुनाई नहीं देता, हम जुदा हो गए तो तुम किसी और की हो जाओगी, नहीं, मेरा दिल गवाही नहीं देता मुझे प्यारा ही वो शक्स लगता है, आईने में जिसका अक्ष लगता है, तुम भी चूम लो जाना देर मत करो, चूमने में कौन सा वक लगता है रास्तों में बेशक कितनी भी दूरी रही थी, पर हर पल तु मेरे लिए ज़रूरी रही थी, आज तक एक सवाल जहन से जाता नहीं मेरे, खुद छोड़ा था तुने या कोई मजबूरी रही थी आस्तों से भरा एक जाम मिलेगा तुमें, मुझसंग बेवफाई का अंजाम मिलेगा तुमें, वज़ा क्या है, सजा क्या दूँ पता नहीं, पर इनाम के हकदार हो, इनाम मिलेगा तुमें जिस दिन सजना सवरना अपनी शादी के लिए, खोई कसर मत छोड़ना मेरी बरबादी के लिए, बस मेरे दिल को रिहा कर देना अपने सीने से तुम, बेचारा कबसे तड़प रहा है आजादी के लिए तुमारी चूड़ियां खनखनाएंगी जब, मेरा नाम गुन गुनाएंगी जब, उसकी आवाज अपने शोहर से छुपा लेना, बढ़ना जिन्दगी तनहा ही बिता लेना या फिर कर सको तो कर देना खामोश अपने पैरों की पायल को, कि मेरे नाम का शोहर फिर कभी मचा लेना तुमारे माथे का टीका बेशक तुमारी शान रहेगा, रौनक देख चेहरे की हर शक्स हैरान रहेगा पर अपने अंदर के इंसान को भी का चुपा सकोगी तुम, जो सिर्फ मुझे देखने के लिए ही परशान रहेगा माना शुरुवाती दोर तुम्हें अच्छा लगेगा, नए रिष्टे बनेंगे हर शक्स सच्चा लगेगा मेरी महबबत को भी अपने दिल से मिटा दोगी तुम, अपना सब कुछ अपने शोहर पर लुटा दोगी तुम पर एक रात मेरा नाम तुमारी जुबान पर आएगा, तुम देखना मेरी जान सब कुछ बता दोगी तुम यहां तक कि ये सब भी बता दोगी और तो और वो सब भी बता दोगी बता दोगी कि इस शादी से तुमें ही कोई अतराज नहीं था तुमारी ही गलती थी सारी मैं दगाबास नहीं था तुमारी ही गलती थी सारी मैं दगाबास नहीं था इस नजम को सुनकर अगर इरादा बदले तुमारा खुश से किया हर वादा बदले तुमारा तो मैं पीछे के दर्वाजे पर इंकजार तुमारा करूँगा तुम बस समझ जाना मैं बस आखों से इशारा करूँगा और इतने पर भी अगर मुझे पर एत्बार नहीं है सिर्फ एक बार चाह दो कि मुझे लिए तो मैं दुबारा कभी तुम्हें सताओंगा नहीं तोड़ दूँगा हर नाता उस खुदा से उसकी देहलिज पर भी कभी जाओंगा नहीं मुझे सुनने वाले मुकरर मुकरर कहते रहें बेशक लाग को तुम्हारी कसम मैं इस नजम को दुबारा सुनाओं मुझे माशक्रिया, माशक्रिया, माशक्रिया इश्क करने की तुस्से भूल हो जाए फिर तेरी महबबत इसकदर फिजूल हो जाए इश्क करने की तुछ से भूल हो जाए फिर तेरी महबब इसकदर फिजूल हो जाए कि बें दहा महबब कर बैठे तू जिससे उसे किसी और का प्यार को भूल हो जाए एक तारा आस्मान से तूट कर आया है मेरा महबूब आज रकीब से रूट कर आया है एक तारा आस्मान से तूट कर आया है मेरा महभूब आज रकीब से रूट कर आया है और जो रोया है मेरी बाहों से लिपट कर फिर वो ऐसा लगा वर्सो बाद कोई कैदी जेल से छूट कर आया एक एक क्या कि मुझे होसला चाहिए कोई दे सकता है उसके और मेरे बीच फैसला चाहिए कोई दे सकता है मुझे होसला चाहिए कोई दे सकता है उसके और मेरे बीच फैसला चाहिए कोई दे सकता है और जिसमें उसका गुजारा हो सके ऐसा घर तो नहीं बना पाया आस्तलक अब एक छोटा सा घुंसला चाहिए कोई दे सकता है जिस धंग में रहा करते थे वो धंग कहां गया तनहा ही चला हूँ हर रास्ते पर मैं तेरे संग कहां गया और जिस दिन रगुंगा तेरे रंग में खुद को मैं तो दुनिया कहेगी जिस दिन रगुंगा खुद को तेरे रंग में मैं तो दुनिया कहेगी वदले से लग रहे हो लेखक जी आपका रंग कहां गया दिन क्यूं डलता है रात क्यूं आती है मेरी जुबाँ पर उसकी बात क्यूं आती है और बात प्यार महबबत शादी तक हो तो सही भी ना जाने महबबत के बीच ये जात क्यूं आती है एक शेर देखे की जमाने के ताने पसंद आने लगे दर्द भरे गाने पसंद आने लगे जमाने के ताने पसंद आने लगे है दर्द भरे गाने पसंद आने लगे है और नए रिष्टों को तो आजमा कर देख लिया हमने अब कुछ लोग पुराने पसंद दाने लगें बेशक दिया कि ये जूट है पर इसे हर दफा लिखोंगा मैं पढ़ सके ये जमाना सारा इतना सफा लिखोंगा मैं तुम बदले थे ये कबसे सुन रही है दुनिया आज इस नजम में खुद को बेवफा लिखोंगा तुमने मनाया होगा मैं ही नहीं माना शायद तुमें तो आता था मुझे ही नहीं आया निभाना शायद तुम तो चाहती थी हम जनम जनम के लिए एक हो जाएं मैं ही नहीं चाहता था तुमको पाना शायद शायद मैंने ही प्यार नहीं किया होगा तुमने तो किया था पर मैंने ही प्यार नहीं किया होगा चल सारी गलती मेरी है आज को बूल करता हूं रोजाना तुझे याद करके वक्त फिजूल करता हूं अब इन आखों को तेरा इंतजार नहीं नहीं ऐसा नहीं कि तुस्से प्यार नहीं बस फिर से तुझे पास सकूँ इतनी मेरी अवकाद कहा तुझ में तो है जान पर मुझे में वो बात कहा खैर अपनी शादी का बुलावा देना मैं आऊंगा जरूर एक ही निवाला सही पर खाऊंगा जरूर आखिर कब तक आंसुओं से पेट भरता रहूंगा ऐसे कब तक तुझे याद करता रहूंगा उस दिन सबके सर पर सहरे देखूंगा मैं पूरी रात रुपकर सातों फेरे देखूंगा मैं वो सात वचन जब लोगी तुम ईश्वर की कसम जब लोगी तुम तुमारी आखों में शरम देखनी है मुझे उस आख की लप्टे भी चीक उठें अगनी इतनी गरम देखनी है मुझे उस दिन के बाद हर रात में नाचूंगा मैं जिस दिन तुम्हारी बाराद मैं नाचूंगा, कोई पूछेगा कि रुखसती के वक्त ये आँखों में आसू क्यों नहीं, मैं हस कर कह दूँगा मेरे महभूब की शादी है मैं नाचूं क्यों नहीं कि ये जूट है पर इसे हर दफा लिखूंगा, पढ़ सके जमाना सारा इतना सफा लिखूंगा, तुम बदले थे ये कबसे सुन रही है दुनिया, आज इस नजम में खुद को बेवफा लिखूंगा तुमने मनाया होगा मैं ही नहीं माना शायद, तुमको तो आता था मुझे ही नहीं आया निभाना शायद, तुम तो चाहते थे हम जनम जनम के लिए एक हो जाए मैं ही नहीं चाहता था तुमको पाना शायद, शायद मैंने ही इंतजार नहीं किया होगा, तुमने तो किया थ कि तुझ से प्यार नहीं बस फिर से तुझे पास अकूँ इतनी मेरी अवकात कहां तुझ में तो है जान पर मुझ में वो बात कहां खेर अपनी शादी का बुलावा देना मैं आऊंगा जरूर एक ही निवाला सही पर खाऊंगा जरूर ऐसे कब तक आंसमों से पेट भरता रहोंगा ऐसे कब तक तुझे याद करता रहोंगा उस दिन सबके सर पर सहरे देखूंगा मैं पूरी रात रुपकर सातों फेरे देखूंगा वो सात वचन जब लोगी तुम ईश्वर की कसम जब लोगी तुम तुमारी आँखों में शरम देखनी है मुझे उस आग की लपटे वी चीख उठे अगनी इतनी गरम देखनी है मुझे उस दिन के बाद हर रात में नाचूंगा मैं जिस दिन तुमारी बारात में नाचूंगा मैं कोई पूछेगा रुखसती के वक्त आखों में आसू क्यों नहीं मैं हसकर कह दूँग मेरे महबूप की शादी है मैं नाचू क्यों नहीं ऐसा कोई दिन, कोई वक्त, कोई पल नहीं जाता जिसमें मुझे तेरा खयाल नहीं आता नींद से जैसे कोई दुश्मनी सी हो गई है सीने में सांसों की कमी सी हो गई है अब कोई और छुएगा तुझे सोचकर पल-पल मरता रहता हूं नजमे लिखता हूं और उसे रात वर प एक बाजार लगा महबबत का, सोदे बाजी जोरों से हुई, किसी को मिला खरीदार अच्छा, अपनी यारी चोरों से हुई हमको हमी से चुराया उसने, अपना खरीबी खास बताया उसने, लकीरे इन हातों से फिसल गई, वक्त बदला तो वो भी बदल गई जिस दिन अलग हुए तो मर जाओंगी कहा करती थी, महबबत ही नहीं हमारा गुस्सा भी सहा करती थी परच्छाई बनकर साथ रहती थी वो, दूर जाने पर आँखों से बहती थी वो, कोई माने या ना माने शादी तो आपी से होगी, यार कितना जूट कहती थी उसकी दी हुई कुछ निशानी देखता हूँ, तू कर मैं तेरी नादानी देखता हूँ, ऐसा हकीम मिले तो बताना हमें, जो कहे मिया आओ मैं हर परिशानी देखता हूँ गर कभी किसमत से किसी रास्ते पर टकराएंगे, ना देखेंगे तुमको ना अपना चहरा दिखाएंगे, किसी अंजान मुसाफिर की तरह, तुम भी गुजर जाना, हम भी गुजर जाएंगे तुम पच्ताएगी तु ये वादा करता हूँ, महबबत है इतने की थी तुससे इसलिए नफ्रत भी बेहज़ादा करता हूँ अब सब कुछ छीक है मगर तेरा वापस आना फिजूल है, तुम महबबत थी मेरी इसलिए तेरा हर गंबी कुबूल है, अब रोज काटो सी जिएगी तुम, हर रोज जहर का गोट पियेगी तुम, तडब उठेगी मेरी एक जलक को भी, बिन जबकाए सोईगी पलक को भी, अबी तुना जाने कितनी रातें काली होंगी, खुला आस्मान होगा, बारिश की बूंदे होंगी, पर तेरी बाहें खाली होंगी, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल है तु, अब नहीं कहूंगा कि कुबूल है, जर्रा जर्रा तेरी बेवफाई के किस्से गारा है, त जठी लिखकर पहुचाने वाला परिंदा होंगी, और तु खुश है तो खुश रहे, बस इतना समझ लेना, तेरे बगैर भी ठीक होंगी, खुश हों और जिंदा होंगी, ये जूट है, पर इसे हर दफा लिखूंगा, पढ़ सके ये जमाना सारा इतना सफा लिखूंगा, तुम बदले थे, ये कबसे सुन रही है दुनिया, आज इस नजम में खुद को बेवफा लिखूंगा, तुमने मनाया होगा, मैं ही नहीं माना शायद, तुमको तो आता था, मुझे ही नहीं आया निभाना शायद, तुम तो चाहते थे हम जनम जनम के लिए एक हो जाए, मै ही नहीं चाहता था तुमको पाना शायद, शायद मैंने ही इंतजार नहीं किया होगा, तुमने तो किया था, पर मैंने ही प्यार नहीं किया होगा, चल सारी गलती मेरी है, आज कुभूल करता हूँ, रोजाना तुझे याद करके वक्त फिजूल करता हूँ, अब इन आखों को तेरा इंतजार नहीं, नहीं ऐसा नहीं कि तुछ से प्यार नहीं, बस फिर से तुझे पास सकूँ इतनी मेरी अवकात कहां, तुझ में तो है जान पर मुझ में वो बात कहां। वो साथ वचन जब लोगी तुम, ईश्वर की कसम जब लोगी तुम, तुमारी आखों में शरम देखनी है मुझे, उस आग की लपतेवी चीक उठे अगनी इतनी गरम देखनी है मुझे, उस दिन के बाद हर रात में नाचूंगा मैं, जिस दिन तुमारी बारात में नाचूं में नाचों कियो आज हवाओं में कुछ अलग सी बात नज़र आती है मैं जब चांद को देखता हूं मुझे वो रात नज़रादी है खर पाना चाहता हूं तुम्हें जिन्दगी भंके क्या करूं तुम्हारे बाप को मेरी जात नाज़र आती हुए अच्छी नहीं लगती, इन्हें हातों से हटा दूं क्या, एक बात खाबों में बोला करता था अग से, जासत दो तो बता दूं क्या, और आस्मान में क्या देखते हो चांद को जा करता हो, तो कहो तो मैं आईने में दिखा दूं क्या, मेरी किस्मत में तेरा प्यार ना सही, मैं तेरे दिये हुए दर्द के साथ भी अपनी जिंदगी गुजार सकता, ये परवत, ये वादिया, ये आस्मान सभी सुन लेंगे तेरे नाम को, मैं इतनी जोर से तुझे कुखार सकता, और धीरे धीरे खत्म कर दूं का, हसना, बोलना और खुद को भी माना है कि वो एक साथ चल रहे दो हमसफर है तो देखिए आकी मैं रेल गाड़ी के तीसरे डब्बे में साथवी खिड़की पर बैठकर बाहर जाकते हुए मेरे साथ चल रही उन दोनों पट्रियों को बहुत देड़ से ताक रहा था और वो चांद जिसने पूरे सफर में मेरे साथ चुपन चुपाई का खेल खेला कभी बादलों के पीछे छिप रहा था कभी उनी के पीछे से जहाक रहा था देखते ही देखते मैं उस सोच की इतनी गहराई में उतर चुका था कि अब वो दो पट्रियां मुझे साथ चल रहे दो हमसफर की तरह लग रही थी और उनकी जिन्दगी भी जिन्दगी के पूरे एक सफर की तरह लग रही थी जिस सफर में उन्होंने साथ जीने मरने की कसमे खाई हो कभी अलग ना होने के वादे किये हो और जो कभी अलग होने का खयाल भी मन में आये तो अचानक याद आए कि इतनी बड़ी रेल गाड़ी हमारे अलग होने से पलट जाएगी और साथ ही बरबाद होंगी उसमें बैठी कई जिन्दगिया यानि कि कई जिन्दगियों को कई जिम्मेदारियों को अपने कंदे पर उठा कर एक साथ चल रहे दो हमसफर के ही एक फैसले पटिकी है कई लोगों की जिन्दगिया जैसे जैसे मेरा सफर बीत रहा था मेरी सोच भी उतनी गहराई पकड़ रही थी ये खयालों की जिन्दगी एक अजगर बनकर मुझे और कसके जकड़ रही थी मैंने उन पट्रियों को धूप में जलते देखा पत्थरों में पलते देखा मुश्किलों से निकलते देखा कभी कभी फिसलते देखा मगर मजाल है कि एक दूजे से अलग होने का नाम भी जुबान पर आए जैसे जैसे गाड़ी अलग-अलग जंक्षन पर रुक रही थी मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था इस सफर को मैं इसलिए भी इतनी गहराई से जी रहा था क्योंकि इस सफर को मुझे भूलाना नहीं था धीरे धीरे करके उन दोनों पट्रियों ने जिंदगी की जाने कितनी ही मुश्किलों को कितनी ही मंजिलों को एक साथ पार किया मंजिल तक पहुँचने से पहले तक एक दूजे से बेहत प्यार किया पर अचानक मेरी नजर एक तीसरी पट्री पर पड़ती है जो बहुत देर से उन दोनों पर अपनी घात लगाए बैठी है धीरे से पास आती है, बहलाती है, पूछती है क्यों नाराज है तू, क्या दिल पर कोई बात लगाए बैठी है एक नाराजगी को मानो एक सहारा सा मिल जाता है, दूबते को जैसे किनारा सा मिल जाता है फिर उसी की मंजिल को अपना माने, उसकी रहा को अपनाए, उसके साथ ऐसे चल देती है जैसे पीछे को जूट ही नहीं रहा दोनों अपने हमसफर से फिर वही वादे करते हैं जैसे पिछला कोई जूटी नहीं रहा जैसे पिछला कोई जूटी नहीं रहा तो मैं ये मान लूँ कि महबबत का ये सफर जिसके साथ शुरू हुआ है जरूरी नहीं मन्जिल भी उसी के साथ हासिल हो या फिर ये माल लूँ कि इंसान मोहबबत ही तब करे जब वो इतना काबिल हो कि उसकी मोहबबत में इतना तो जोर होना चाहिए कि पाओं में बंदी सारी ही जंजीरें पिघल जाए हम सफर जिन्दगी भर एक रहे, मनजिलें बेशक कितनी भी बदल जाए